दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो आज का वीडियो भी एक क्लीनिंग वीडियो होने वाला है और आज मैं क्लीनिंग कर रही हूँ। आज मैं डीप क्लीन कर रही हूँ अपनी इस फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जो कि है आईएफबी की। इसका वीडियो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ जिससे कि जो भी बिगनर फ्रेंड हैं या फिर जिन फ्रेंड्स ने भी अभी ये मशीन परचेज़ की है तो वो इसकी डीप क्लीनिंग का प्रोसेस अच्छे से समझ जाए। और जो जिनके पास ऑलरेडी है वो अगर किस तरीके से करते हैं मुझे कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप इस तरीके से करते हैं तो बताइएगा, और अगर इस तरीके से नहीं करते तो ट्राई करके देखिएगा। तो ये है मेरे पास। आपको पहले इस मशीन के बारे में कुछ बता देती हूँ। ये मेरी आईएफबी की वॉशिंग मशीन है 8.5 केजी की, और ये मैंने जनवरी में परचेज़ की थी। जब हम मशीन में कपड़े वॉश करते हैं रेगुलर बेसिस पर तो मशीन काफ़ी गंदी हो जाती है। देखने में हमें नहीं लगती है लेकिन वो इंटरनली बहुत गंदी हो जाती है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये इसका एक डिटर्जेंट वाला टब है जिसमें आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा डिटर्जेंट भी जमा हुआ है और उसके साथ में हार्ड वाटर स्ट्रेन्स भी हैं। साथ ही साथ गंदी हो गई है तो मैं इसको टाइम टू टाइम क्लीन करती रहती हूँ। वैसे तो इसको मंथली क्लीन करना चाहिए लेकिन इस बार मैंने काफ़ी टाइम से नहीं की थी। लगभग 2 ढाई महीने हो गए थे जिसकी वजह से ये देखिए कितना गंदा हो गया है। तो ये मैंने जब क्लीन करने की सोची तो सोचा आपके साथ में भी शेयर करूँ, शायद आपको हेल्प मिल जाए। तो इसको क्लीन करने के लिए देखिए मैंने ये नायलॉन का ब्रश लिया है। आप चाहें तो कोई भी टूथब्रश का यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ये ब्रश था तो उसकी हेल्प से इसके अंदर जितना भी डिटर्जेंट मैंने जमा किया था, मैंने नहीं जमा किया है, जिसके मतलब हो जाता है इसके अंदर जमा, तो उसको सबसे पहले मैं निकाल दूँगी ब्रश की हेल्प से और इस एरिया को बिल्कुल क्लीन कर दूँगी। पहले तो इसको ब्रश की हेल्प से साफ़ करूँगी, फिर इसको गीले कपड़े से साफ़ करूँगी। और ये ऑटोमेटिक होता है तो देखिए ये निकल जाता है ऊपर की साइड से प्रेस करने पर। ये जो टब था इसका डिटर्जेंट वाला, फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि हमेशा लिक्विड डिटर्जेंट ही यूज़ करना चाहिए। लिक्विड डिटर्जेंट से ये मशीन जो होती है वो थोड़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। और अगर आप पाउडर डिटर्जेंट यूज़ करते हैं तो इसमें कई बारी स्केलिंग की प्रॉब्लम हो जाती है। कई बारी ये मतलब उतनी लॉन्ग लाइफ नहीं होती, कहने का मतलब है। तो ये इस तरीके से मैंने इसको, ये जो टब है डिटर्जेंट वाला, उसको अच्छे से क्लीन कर दिया है और इसके अंदर जितनी भी डर्ट थी या डस्ट थी या फिर डिटर्जेंट था वो निकल गया है। और आप देख सकते हैं कितना सारा निकला है। और देखने में वैसे नहीं लगता लेकिन जब हम निकाल करके क्लीन करते हैं तो काफ़ी गंदगी निकलती है। अब बारी आई इसकी टब के, जिसके अंदर हम डिटर्जेंट डालते हैं, उसको क्लीन करने की। तो चूँकि ये अलग से निकल जाता है, इसको हम अलग से क्लीन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये पूरा मैकेनिज़्म निकल गया है और इसको निकालने के बाद में इसकी जो फैब्रिक कंडीशनर वगैरह जो भी हम डालते हैं उसको निकालने के लिए अलग-अलग से इसमें दिया हुआ है सेक्शन। तो इसको सभी को मैं अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और क्लीन करने के बाद में मैंने इसके लिए ना बकेट में हल्का-सा गुनगुना, हल्का-सा ल्यूक वार्म वाटर लिया था, जिसकी वजह से ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और बाहर की साइड में इसका ये जो पेंट होता है ना, इसके ऊपर हमें ब्रश नहीं यूज़ करना है, इसके ऊपर हमें कोई भी सॉफ्ट कपड़ा यूज़ करना है। और बाकी ये अंदर वाले जितने भी हैं इनको मैं अच्छे से क्लीन कर दूँगी ब्रश की हेल्प से। याद रखें इसके अंदर कोई भी स्टील वूल या वैसा जो थोड़ा हार्ड वो होता है ब्रश, उसको यूज़ नहीं करना है। मैं तो इसमें हमेशा नायलॉन का ब्रश ही यूज़ करती हूँ। और अब इसको वॉश करने के बाद में मैंने सूखे कपड़े से साफ़ कर दिया और इसको लगा दिया है। बिल्कुल क्लीन हो गया है। अब ये सेकंड स्टेप आया है। ये मैं 5 स्टेप में आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। डीप क्लीनिंग के 5 स्टेप जो कि बहुत ही ईज़ी हैं। तो सेकंड स्टेप में ये देखिए, ये इसके अंदर की जो रबड़ लगी होती है, इसको जब भी हम हटा कर के देखते हैं तो इसके अंदर आपको ज़रूर हार्ड वाटर दिखेगा, जो सफ़ेद-सफ़ेद से निशान हो जाते हैं। कई बारी डस्ट वगैरह भी होती है या मिट्टी वगैरह लगी होती है कपड़ों के अंदर, तो उसकी वजह से भी ये देखिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिट्टी वगैरह जम जाती है। तो इसका ये जो एरिया है इसको हमेशा क्लीन करना चाहिए। जभी भी हम मशीन लगाते हैं या मतलब जभी भी हम लॉन्ड्री का काम करते हैं, उसके बाद में मशीन को यहाँ से ज़रूर साफ़ करना चाहिए रेगुलर बेसिस पर भी। और जब डीप क्लीन करते हैं तब तो करना ही चाहिए। और खाली ये एरिया नहीं है, पूरा जो इसका रबड़ लगा हुआ है चारों तरफ का, उसको अच्छे से क्लीन करना है, जिससे कि इसके साइड में दाएँ-बाएँ कहीं पर भी डस्ट या डर्ट वगैरह ना हो। यहाँ से वाटर ड्रेन होता है, इसीलिए इसको अच्छे से क्लीन करना चाहिए।
तो ये पूरा अच्छे से क्लीन करने के बाद में अभी तो मैं रैंडमली यहाँ पर भी क्लीन कर रही हूँ, बाकी इसको हम बाद में करेंगे अच्छे से। तो क्लीन होने के बाद में ये देखिए कुछ इस तरीके से लग रहा है। इसके अंदर जो भी डस्ट थी या डर्ट थी और जो भी वाइट स्टेन्स थे वो सब निकल गए हैं। तीसरे स्टेप की तरफ चलते हैं। तो तीसरे स्टेप के लिए यहाँ पर एक वाटर का सिस्टम लगा होता है, ये जिसके अंदर हमारे अनवांटेड जैसे क्या होता है ना, कई बार कपड़ों में बाल वाल होते हैं तो वो ना फंसे हों, और इसके अंदर पानी जो होता है उसको भी निकालना होता है। तो इसके लिए मैंने ऊपर का ढक्कन निकाल दिया है, और ढक्कन निकालने के बाद में इसके अंदर एक और ये देखिए नॉब सा है, इसको घुमा करके हमें खोलना होता है। और जब हम इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर पानी होता है, तो इसको बिल्कुल पानी को निकाल देना है। और काफ़ी सारा पानी जम जाता है, लेकिन इसको हमेशा क्लीन करना चाहिए। इस तरीके से ये देखिए कितना सारा पानी निकला है। इसको निकालने के बाद में जितना भी पानी है वो बाहर निकल जाएगा। उसके बाद में इसके अंदर से कपड़ा लगा करके या ब्रश की हेल्प से इसको क्लीन करना है। और सारा पानी फर्श के ऊपर गिर गया है तो मैं इसको भी क्लीन कर रही हूँ। तो इसके अंदर जो मैकेनिज़्म है उसको हमें ब्रश की हेल्प से क्लीन करना है पहले, और उसके बाद में इसका एक नोज़ल सा है ये वाला, इसको देखिए ये गंदा हो रखा है और इसके अंदर बाल फंस जाते हैं अक्सर, या कोई भी चीज़ ऐसी जो कि बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, पार्टिकल होते हैं, किसी भी अगर पॉकेट वगैरह में कुछ रह जाता है तो वो इसमें फंस जाता है, तो उसको निकालना होता है अच्छे से। और इसके अंदर जो भी डर्ट या मैल वगैरह जमा होता है, कई बार डिटर्जेंट वगैरह का भी होता है, तो वो सब ब्रश की हेल्प से मैं क्लीन कर दूंगी और फिर पानी से वॉश करके वापस से इसको मैं यहाँ पर फिक्स कर दूंगी। इसके बाद में आता है फोर्थ स्टेप। तो फोर्थ स्टेप के लिए हमें क्या करना है, मैंने लिया है अब टब क्लीन करने के लिए मैंने लिया है एक डी स्केलर जो कि IFB का ही है। और ये डी स्केलर जो है वो आपको IFB के सेंटर पर भी मिल जाएगा, और इसके अलावा आप इसको ऑनलाइन से भी परचेज़ कर सकते हैं। मैं जब नहीं मिलता है आसपास में तो फिर मैं ऑनलाइन से परचेज़ कर लेती हूँ। तो ये इस तरीके का पूरा एक सैशे आता है, काफ़ी सारे सैशे आते हैं, तो मैंने पूरा एक सैशे लिया है इसके लिए। और इसके पीछे जो है वो पूरा इसका प्रोसेस लिखा होता है कि आपको यूज़ किस तरीके से करना है। अगर आप यहाँ पर नए हैं तो आपको इसके ऊपर पूरा स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताया होता है, वो भी पढ़ सकते हैं, इसका मैनुअल दिया होता है। और इसके बाद में मैंने क्या किया कि आधा जो डी स्केलर है वो इसके अंदर डाल दिया है जहाँ पर डिटर्जेंट डालते हैं। तो डी स्केलर आधा तो मैंने डाल दिया उसके अंदर, और आधा डी स्केलर डाल दिया है मैंने अपने डायरेक्ट टब के अंदर। तो पूरा डालने के बाद में पूरा एक सैशे एक बार में ही यूज़ करना होता है, और इसको मैंने बंद कर दिया है। और अब इसके बाद में मैं टब क्लीनिंग के ऊपर जा कर के, देखिए मेरी ये जो है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, तो इसके ऊपर सारे सिस्टम लिखे हुए हैं। तो जैसे वूल के ऊपर जाना है, रिंस के ऊपर जाना है, मैंने टब क्लीनिंग के ऊपर करके इसको और ऑन कर दिया है। तो ये 1 घंटा 50 मिनट का इसके जो है वो साइकिल चलेगा। तो इससे क्या होता है कि आपकी मशीन के अंदर जितनी भी गंदगी है वो बिल्कुल क्लीन हो जाती है, और इसमें लगभग 1 घंटा 50 मिनट लगेगा। और वार्म वाटर ऑटोमेटिकली इसमें हो जाएगा जितना चाहिए है इसको। और इसको करने में लगभग 2 घंटे लगे हैं। और इसके बाद में जब ये पूरी मशीन हमारी हो जाएगी क्लीन, उसके बाद में हमें जो करना है अगला स्टेप वो ये कि सबसे पहले तो हमें मशीन का ढक्कन खोल करके आधा घंटा के लिए कम से कम इसको रखे रहने देना है। और जब ये इसका जितना भी मॉइस्चर होता है वो निकल जाएगा तो हमें करना है 5वां स्टेप। मशीन पूरी अच्छी तरीके से क्लीन हो चुकी है, आप देख सकते हैं अंदर का टब भी बिल्कुल क्लीन लग रहा है, और यहाँ का जो इसका डोर होता है या इसका बंद करने वाला मैकेनिज़्म होता है उसको भी क्लीन कर दिया है। अब लास्ट स्टेप ये है कि इसको अच्छे से चारों तरफ से दाएं बाएं से इसका कवर हटा करके अच्छे से पूरा क्लीन करना होता है, जिससे कि मशीन बाहर से भी अच्छे से क्लीन हो जाए, साफ़ सुथरी हो जाए। तो इस तरीके से करके हम घर पर बहुत ही आसानी से 5 स्टेप में अपनी मशीन को डीप क्लीन कर सकते हैं।
या उसको बहुत ही उसका हाइजीन लेवल जो है वो मेंटेन कर सकते हैं, डीस्केल कर सकते हैं, साफ़ सुथरा कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल और ईज़ी से टिप्स हैं, बहुत ही सिंपल और ईज़ी सा मेथड है। आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए विद बेल बटन, इसी तरह के वीडियो आगे भी देखने के लिए। मैं जल्दी मिलूंगी आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। बाय बाय।